पहले तो साला यो ड्रम फेंको घर से। कहा जा रहा रुड़क्कत? तेरा सूसरा ओहो जल में गिर गया। जल भरने के लिए लाई थी इसमें, एजी इसमें पानी भरे करूंगी। मका पानी ना तो किस दिन एजी कोई भर देगी। इधर से हिसाब नहीं लग रहा, उधर से जाकर ठाता हूँ इसा ड्रम को तो साले को आज मैं बाहर फेंक कराऊंगा। तेरी की तेरा सूसरा पकड़ा गया। चल बेटे तुझे तो आज मैं दफन कर कराऊंगा। तेरी वजह से पूरे मर्द समाज में हाहाकार मचा पड़ा। चल बाहर चल। एक तो साला पड़ोसियों से भी सावधान रहना पड़ेगा। एक बबलू नाम का आका घर पर बहुत भाभी भाभी कर रहा है, तो साला काला सा, पर इन्हें पसंद का आ रहा है सफेद भालू। इन्हें तो पसंद आ रहा है काले भाड़ू। चल साले डूब जा, शर्म से डूब मार। ए जी हाँ बबलू आया सीमेंट के 2 कट्टे लेकर। पहले तो साला यो ड्रम फेंको घर से। कहा जा रहा रुड़क्कत? तेरा सूसरा ओहो जल में गिर गया। जल भरने के लिए लाई थी इसमें, एजी इसमें पानी भरे करूंगी। मका पानी ना तो किस दिन एजी कोई भर देगी। इधर से हिसाब नहीं लग रहा, उधर से जाकर ठाता हूँ इसा ड्रम को तो साले को आज मैं बाहर फेंक कराऊंगा। तेरी की तेरा सूसरा पकड़ा गया। चल बेटे तुझे तो आज मैं दफन कर कराऊंगा। तेरी वजह से पूरे मर्द समाज में हाहाकार मचा पड़ा। चल बाहर चल। एक तो साला पड़ोसियों से भी सावधान रहना पड़ेगा। एक बबलू नाम का आका घर पर बहुत भाभी भाभी कर रहा है, तो साला काला सा, पर इन्हें पसंद का आ रहा है सफेद भालू। इन्हें तो पसंद आ रहा है काले भाड़ू। चल साले डूब जा, शर्म से डूब मार। ए जी हाँ बबलू आया सीमेंट के 2 कट्टे लेकर।